नमस्कार, आपने देखना शुरू कर दिया है लेक सिटी लाइव और आपके साथ मैं हूं आशुतोष शर्मा। आज जब राफेल पर तिरंगा लहराया तो हर हिंदुस्तानी को वंदे मातरम याद आया। आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे ताकतवर फाइटर जेट में से एक राफेल की, जो दशहरा के मौके पर भारत का हुआ। यही वह योद्धा जिसकी कमी भारतीय वायुसेना को वर्षों से थी। यही वह योद्धा है जिसका इंतजार देश को वर्षों से था। आज हम भारत के सबसे शक्तिशाली हथियार राफेल फाइटर विमान का विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर। पीएम नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की 2 दिनी ऐतिहासिक मुलाकात शुक्रवार से तमिलनाडु के महाबलीपुरम से शुरू होगी। पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले में आरएसएस समर्थक शिक्षक 8 माह की गर्भवती पत्नी और 6 साल के बेटे को तेजधार हथियारों से हत्या कर दी। बंगाल के राज्यपाल बोले, कानून व्यवस्था चिंताजनक। पुलिस ने कहा, राजनीतिक हत्या नहीं। भाजपा संघ का विरोध प्रदर्शन। कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर मानहानि केस सूरत की अदालत में हुए पेश। भाजपा विधायक पुण्यस मोदी ने किया था मानहानि केस। महाराष्ट्र हरियाणा विधानसभा चुनाव में राफेल की शस्त्र पूजा और अनुच्छेद 370 बना सबसे बड़ा मुद्दा। अमेरिका सेना को सीरिया से हटाने के फैसले के बाद तुर्की ने कुर्द लड़ाकों के 181 ठिकानों पर बम बरसाए, 8 लोगों की मौत। अब हम आपको दिखाएंगे फ्रांस के मैरीनेक से आई ये तस्वीरें जो सदियों तक याद रखी जाएंगी। ऐसा पहली बार हुआ कि जब विदेशी धरती पर जाकर भारत के रक्षा मंत्री ने भारतीय परंपराओं के मुताबिक देश के सबसे बड़े शस्त्र की शस्त्र पूजन की। राजनाथ सिंह ने सबसे पहले रोली से ओम का निशाना बनाया, फिर फूल चढ़ाए, अक्षत छिड़का, नारियल रखा और अगरबत्ती दिखाई। यही नहीं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राफेल पर रक्षा सूत्र भी बांधा। राफेल के पहियों के नीचे नींबू भी रखा। संयोग देखिए, जिस वक्त दिल्ली के द्वारका से पीएम नरेंद्र मोदी भगवान राम की पूजा कर रावण का दहन के लिए बाण चला रहे थे, ठीक उसी वक्त आतंक रूपी रावण के खात्मे के लिए राजनाथ सिंह राफेल के शस्त्र पूजन कर रहे थे। भारतीय परंपराओं के मुताबिक शस्त्र पूजन का बड़ा महत्व है। जिस तरह शिवाजी ने अस्त्र शस्त्र की पूजा कर औरंगजेब को सबक सिखाया था, उसी तरह रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हिंदुस्तान के दुश्मनों के अंत की हुंकार भरी। राफेल एक शक्तिशाली विध्वंसक शस्त्र है। इसे देख पूरा देश गौरवान्वित महसूस कर रहा है। फ्रांस के बाद सबसे ज्यादा राफेल हमारे पास होंगे। फ्रांस के पास 180 राफेल हैं। हम 36 खरीद रहे हैं। मिस्र और कतर 24 विमान खरीद चुके हैं। मई 2020 तक 4 राफेल भारत पहुंच जाएंगे। सितंबर 2022 तक सभी 36 राफेल भारत को मिल जाएंगे। अब हम राफेल विमान का विश्लेषण करके आपको बताते हैं। राफेल फ्रांस की कंपनी डैसॉल्ट एविएशन बनाती है। पहली बार राफेल विमान 2006 में फ्रांस एयरफोर्स में शामिल हुआ था। इस वक्त फ्रांस की एयरफोर्स के पास 99 और फ्रांस की नेवी के पास 40 राफेल हैं। माली, लीबिया, अफगानिस्तान और राफेल विमान तैनात किए जा चुके हैं। राफेल का पहला अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक इजिप्ट की एयरफोर्स थी, जिसके पास 3 राफेल हैं। फ्रांस, सीरिया और इराक में आईएसआई के खिलाफ बमबारी करने के लिए भी राफेल का इस्तेमाल किया जा चुका है। भारत के अलावा कनाडा, मलेशिया, फिनलैंड, यूएई जैसे देशों ने भी राफेल विमान को खरीदने में अपनी रुचि दिखाई है। अब हम आपको राफेल विमान का वीडियो विश्लेषण करके दिखाएंगे, जिससे आपको इसके महत्व
और इसकी ताकत के बारे में पूरा अंदाजा हो जाएगा। एक रफाल दुश्मनों के 5 विमानों को ढेर करने की ताकत रखता है। 36 रफाल दोनों देशों के बीच सीधा सौदा होगा। लंबे वक्त से लड़ाकू विमानों की कमी से जूझ रही वायुसेना के लिए ऑक्सीजन से कम नहीं होंगे। व्यावसायिक और तकनीकी रूप से यूरोफाइटर को मात देने वाला रफाल मीडिया मल्टीरोल में दुनिया के सबसे बेहतरीन लड़ाकू विमान में साबित हो चुका है। यह बाकी लड़ाकू विमान से शक्तिशाली और अलग है। यही वजह है कि इसे भारतीय वायुसेना ने चुना है। इंडियन एयर फोर्स 50 से ज्यादा विमान ऑपरेट कर रही है। मीडिया मल्टीरोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट भारतीय वायुसेना के लिए ऐसे विमानों की जरूरत 90 के दशक से महसूस कर रहा है। भारत ने MMRC की शुरुआत इसी नजरिए से की थी। अमेरिका का F-16, अमेरिका का ही F-18, स्वीडन का ग्रिपेन, रूस का MiG-35, फ्रांस का रफाल, यूरोपियन कंसोर्टियम का यूरोफाइटर टाइफून। इन 6 विमानों के पे सालों से आजमाइश के बाद भारतीय वायुसेना ने चुना राफेल। आशुतोष शर्मा, लेक सिटी लाइव, भोपाल।